नमस्ते दोस्तों, cookwithtutu.com में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ होममेड बटर की रेसिपी विदाउट प्रिजर्वेटिव। मार्केट वाली जो बटर होती है तो उसमें आप देखेंगे कि उसमें एडिटिव्स मिलाए जाते हैं, प्रिजर्वेटिव मिलाई जाती है, जिसके कारण वो लाइट येलो कलर की दिखती है और उसकी जो सेल्फ लाइफ है ये बहुत ज्यादा रहती है। घर वाली जो हम बनाएंगे वो भी येलो कलर की होगी, स्वाद बिल्कुल मार्केट जैसी होगी, बट विदाउट एडिटिव्स एंड विदाउट प्रिजर्वेटिव्स। तो आपको ये रेसिपी बहुत ही ज्यादा पसंद आएगी। स्टेप बाय स्टेप मैंने बहुत ही अच्छे से आपको बताया है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी वीडियो पसंद आती है तो मेरी चैनल कुक विद टूटू को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो शुरू करें। होममेड बटर बनाने के लिए हमें चाहिए एक बाउल ताज़ी मलाई। ये जो ताज़ी मलाई है ये 5 से 6 दिन पुरानी ही सिर्फ होनी चाहिए, उससे ज़्यादा पुराना हमें बिल्कुल भी नहीं लेना है। और साथ में एक चीज़ का और ख्याल रखना है कि अगर मलाई में से थोड़ी सी भी स्मेल आनी अगर स्टार्ट हो जाती है तो वो वाली मलाई तो हमें बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, नहीं तो आफ्टर जो टेस्ट आएगी जब आप खाएंगे तो उसमें स्मेल वो आ जाती है और बहुत ही गंदा सा उसका टेस्ट लगता है। तो आइए इसे अब हम मिक्सर जार में डालकर और बहुत ही अच्छे से हम इसे ब्लेंड कर लेते हैं। तो ब्लेंड करने के बाद हम इसकी टेक्सचर पहले देखेंगे कि किस टाइप की है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि थोड़ी सी सेमी सॉलिड लिक्विड टाइप से इसकी जो टेक्सचर आई हुई है। तो ये वाली जो अभी टेक्सचर है ये अभी परफेक्ट नहीं है बटर बनाने के लिए। तो यहाँ पर हमें टोटल 3 से 4 बार तक 1-1 मिनट के लिए बहुत ही अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। और ब्लेंड करने के बाद आप देखेंगे कि अगर ये थोड़ी सॉलिड होनी स्टार्ट हो जाती है डो शेप में तो तब जो प्रोसेस है ब्लेंडिंग का वो हमारा ओवर होता है। तो अब जार में हम ठंडा पानी ऐड करेंगे। ठंडा पानी मतलब फ्रिज वाली जो चिल्ड वाटर होती है उसी पानी को हमें ऐड करना है और डायरेक्ट जार में सबसे पहले हमें डालना है। जार में डालने से क्या होता है कि जो वेस्टेज होती है वो बहुत ही कम होती है। एक एक कॉर्नर से मलाई बड़े ही अच्छे से निकलकर फ्लोट होनी स्टार्ट हो जाती है, जो कि आप देख सकते हैं कि बड़े ही आराम से ये फ्लोट होती है और वेस्टेज बहुत ही ज़्यादा कम। इसमें से मलाई ज़्यादा निकलेगी इस प्रोसेस से और जो छाछ होती है वो थोड़ी कम निकलती है। तो यानी कि टोटल प्रोडक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा होती है इस प्रोसेस में। तो चिल्ड वाटर का यूज़ करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होता है। और जो मलाई है अभी जो आप देख रहे हैं डो शेप में ये थोड़ी हार्ड हो जाती है, तो बाइंडिंग करने में बड़ी ही आसानी होती है। तो बिल्कुल इस तरीके से हम इसे बॉल में निकाल लेंगे। अब इसे प्लेट में डाल लेंगे। प्लेट में डालने के बाद इसे थोड़ा सा हम क्रश कर लेंगे, मैश कर लेंगे, ताकि इसके अंदर जो अभी हम हल्दी डालने वाले हैं ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाए। तो एक चीज़ का ख्याल रखना हमें ज़रूरी है कि यहाँ पर पहले हमें पिंच फुल हल्दी डालना है। अगर हमें लगे कि जो हल्दी का कलर है ये परफेक्ट अभी तक नहीं आया है, जितना येलो हमें चाहिए उस लेवल पे नहीं आया है, तो थोड़ा और हम ऐड करेंगे। लेकिन आप पिंच फुल ही ऐड करते जाएं, आप स्पून से बिल्कुल ना डालें, तो हाथों से ही डालें। अब पहले स्पून से इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लें। जब आपको लगे कि अच्छे से मिक्स हो गई है तो बिल्कुल लास्ट में आप फिंगर की हेल्प से पूरे हल्दी को जो बटर है इसके ऊपर आप लगा दें। ये देखिए कितनी खूबसूरत सी इसकी टेक्सचर आई हुई है। ये बिल्कुल इस तरीके से ये तैयार हो जाती है। हाथ का थोड़ा कम यूज़ करें क्योंकि उंगलियां हमारी गर्म होती है, मेल्ट होने की चांसेस होती है। अब यहाँ पे केक टिन लिया है। केक टिन के ऊपर हमें बटर पेपर लगाना है और बटर पेपर के ऊपर जो अभी हमने जो रॉ बटर जो हमने तैयार किया हुआ है उसे डाल देंगे। और डालने के बाद बहुत ही अच्छे से हमें लेबलिंग कर लेना है। एक पॉइंट का हमें यहाँ पर ख्याल रखना है कि लेवलिंग जब भी आप करें तो हो सकता है कि साइड से वाटर रिलीज़ होनी स्टार्ट हो जाए। ये वाटर जब रिलीज़ होती है तो उस वाटर को हमें फेंक देना है, क्योंकि यही वाटर है जिसके कारण इसकी जो सेल्फ़ लाइफ है ये थोड़ी कम हो जाती है। जो मार्केट में जो होता है उसमें वाटर कंटेंट बहुत ही ज़्यादा कम होता है, जो कि घर में पॉसिबल नहीं है इसके वाटर कंटेंट को कम्प्लीटली कम करना। अब इस बटर के ऊपर हम बटर पेपर लगा देंगे और लगाने के बाद फ्रिज में 1 घंटे तक हम इसे रखेंगे। इसे डीप फ्रिज में आप रखें, चाहे तो नॉर्मल फ्रिज में भी रख सकते हैं। अब बटर पेपर हटा कर देखते हैं कि ये किस तरीके से बनी है। तो ये बिल्कुल सॉलिडिफाई हो जाती है, बड़े ही आराम से हो जाती है, कोई इसमें परेशानी नहीं होती है। अब बटर को हम बाहर निकालेंगे और निकाल कर इसे कट करके देखते हैं कि ये परफेक्ट शेप में कट हो रही है कि नहीं। तो इसकी जो लेबलिंग है ये मोटा पतला जैसे भी आप चाहें उस तरीके से कर सकते हैं। एट द एंड ऑफ द डे इसे हमें खाना ही है, तो मोटा पतला कुछ मायने नहीं रखता है।
तो इस तरीके से बिल्कुल इसे हम शेप में कट करके रख लेंगे। आप अगर इसे स्टोर करके रखना चाहें तो प्लास्टिक के कंटेनर में इसे आराम से डालकर ढक्कन को बंद करके डीप फ्रीज़र में रखें। डीप फ्रीज़र में रखने से 15 से लेकर 1 महीने तक ये बड़े ही आराम से रहती है, और 15 दिन से लेकर 1 महीने के बाद अगर ये बच जाती है बटर, तो इसकी आप घी बना सकते हैं। रेसिपी पसंद आए तो मेरी चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। हैप्पी कुकिंग।